आप भी दिन में 5 से 6 बार अपनी हाथों की उंगलियां चटकाते हो, है ना? कुछ लोग तो उंगलियां चटकाने की आवाज सुनने के लिए बार बार अपनी उंगलियां चटकाते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि उंगलियों में से वो आवाज क्यों आती है? हमारे जॉइंट्स में साइनोवियल फ्लूइड मौजूद होता है, जो कि कार इंजन के मोटर ऑयल की तरह काम करता है। इस साइनोवियल फ्लूइड में नाइट्रोजन बबल्स फॉर्म होते हैं और हम जब अपनी उंगलियां चटकाते हैं तो असल में ये नाइट्रोजन बबल्स बर्स्ट होते हैं और हमें इसी की आवाज आती है। ये नाइट्रोजन बबल्स को फिर से फॉर्म होने के लिए करीब 20 मिनट लगते हैं। उसके बाद ही आपको उंगलियां चटकाने से आवाज आएगी। आपने ये तो एक्सपीरियंस किया ही होगा कि आपको उंगलियां चटकाने से रिलीफ मिलता होगा, है ना? लेकिन ये सिर्फ साइकोलॉजिकली होता है। असल में फिजिकली ऐसा कोई रिलीफ नहीं मिलता।